दोस्तों, अगर आपने भी इस समर सीजन में अपने गार्डन में अमरूद के पौधों को ग्रो किया है और उसमें ढेर सारे फ्लावर लगे हुए हैं, तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि जो अमरूद के फ्लावर होते हैं वो गिरते क्यों हैं और इसका क्या कारण होता है और हम किस तरीके से उससे बचाव कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो कारण है दोस्तों वो ये है कि अगर प्लांट में माइक्रो न्यूट्रिएंट यानी कि पौष्टिक तत्वों की कमी हो जाती है तो इसके वजह से भी जो फ्लावर हैं वो गिर जाते हैं। और दूसरा कारण ये है कि अगर प्लांट में ओवर वाटरिंग की जाए तब भी जो फ्लावर हैं वो गिर जाते हैं। इसलिए आपको हफ्ते में एक बार अपने प्लांट के ऊपर माइक्रो न्यूट्रिएंट का स्प्रे करना है। साथ ही साथ आपको इसमें ओवर वाटरिंग करने से बचना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके सारे फ्लावर फल में तब्दील होंगे।